हेलो फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे आपको मोबाइल फोन में आवाज वगैरह नहीं आ रहा है। साउंड प्रॉब्लम हो, मोबाइल साउंड प्रॉब्लम, कॉल वगैरह करते हैं तो आवाज नहीं आ रहा है, साउंड वगैरह नहीं आ रहे हैं। तो आज की वीडियो में यही सब बताएंगे। सो फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो सो फ्रेंड्स, देख लीजिए आप यहाँ पे नोटिफिकेशन बार के आइए और यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे आपको ढेर सारा एप्लीकेशन। तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन होगा मूड का, ये देख लीजिए आप पे ऑन तो नहीं है। इस प्रॉब्लम से भी हो सकता है आपने आवाज वगैरह नहीं आ रहा होगा, कोई कॉल वगैरह करते हैं तो इस प्रॉब्लम से भी आवाज नहीं आते हैं दोस्तों। तो ये भी देख लीजिए, आपने ऑन होगा तो इसे ऑफ कीजिए, हो सकता है नेट वगैरह ऑन करते होंगे तो वो भी ऑन हो जाता होगा दोस्तों। तो देख लीजिए। उसके बाद दोस्तों हम 2-3 ट्रिक बताएंगे आपको, 2-3 सेटिंग बताने वाले हैं, तो देख लीजिए। तो चलिए पहले सेटिंग ओपन कीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए एक एप्लीकेशन होगा साउंड एंड वाइब्रेशन का एप्लीकेशन, तो ये इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे भी देख लीजिए ये सब अपने ऑफ तो नहीं है, पूरा ऑफ होगा दोस्तों। इस प्रॉब्लम से भी ये तीनों ऑन रहना चाहिए, तो इस प्रॉब्लम से भी आवाज वगैरह नहीं आते हैं दोस्तों। और उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे एप्लीकेशन होगा एक एप्लीकेशन साइलेंट मोड का, इस प्रॉब्लम से भी आवाज वगैरह नहीं आते हैं दोस्तों। तो देख लीजिए क्या प्रॉब्लम है आप में। तो इस सब के बाद एक एप्लीकेशन और होगा दोस्तों साउंड एंड वाइब्रेशन के नीचे में डोंट डिस्टर्ब का एप्लीकेशन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे इस प्रॉब्लम से भी होता है दोस्तों। इस प्रॉब्लम से ये होता है दोस्तों, जो भी आवाज थोड़ा थोड़ा आता है वो भी ये ऑन रहता है। तो देख लीजिए ये ऑन होगा दोस्तों। यहाँ पे चांद का एक एप्लीकेशन देखने के लिए मिलेंगे आपको ऊपर साइड में, देख लीजिए आपने ये ऑन तो नहीं है। ऑन होगा दोस्तों, जो भी आवाज आते रहता है वो भी नहीं आ रहा है होता है। तो देख लीजिए दोस्तों आप में क्या प्रॉब्लम है। ये सब करने के बाद भी दोस्तों आपने आवाज नहीं आ रहे हैं होते हैं तो अब हो सकता है दोस्तों आपका स्पीकर ही खराब हो चुका है। तो एक मोबाइल सेंटर सर्विस में जाके रिपेयरिंग करवा सकते हैं, दिखा भी सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।